नहीं तू सवेर दा गैप हो जांदा यार ठीक है ना सुबह सुबह चाय बना के मैं निकल गया पढ़ान इधर जो आए नहीं होता ठीक है ना तो बनाया मूवी इतना लगा देंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखें मेरे पास कितने प्यारे स्टेडियम बजरी तोते हैं। ये देखें कितने प्यारे हैं बजरी। देखिए कॉकटेल भी मेरे पास मौजूद है। ठीक है, ये देख इकट्ठे ही मैंने रखे हैं इनके। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये देखिए मेरे पास बहुत ही अच्छे और प्यारे स्टेडियम तोते हैं, बजरी आ रहे हैं। जिस्म तो होता है पर जान नहीं होती, उनसे पूछो जिनकी माँ। हाँ किधर जाना? किधर जाना? और नहीं सारे नहीं थी रही है।